आज मैं दिखाती हूँ इनको दादी का पावर। चंपा बेटी सुनो, बारिश होने वाली है, जल्दी नीचे आ जाओ। क्या हुआ दादी? बेटी हमने सोचा है आज डांस करने का, बारिश होने वाली है थोड़ी देर में। यार इतनी धूप में बारिश कैसे होगी? अरे यार ये तो सच में बारिश होने लगी। रुको दादी मैं आती हूँ। ये मौसम की बारिश, ये बारिश का पानी, ये पानी की बूंदे तुझे ही तो ढूंढे। यार ये तो गेट ही नहीं खुल रहा है और इतना ऊंचा है, मैं कूदूं कैसे और जाऊं कैसे यहाँ से? अरे बाबू भैया दोस्त किस दिन काम आएंगे, जल्दी से नीचे आ जाओ। वैसे आपके बेस्ट फ्रेंड का नाम क्या है? कमेंट बॉक्स में लिखो।